श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। खल आदे गुण साध गुण गाहा, उभय अपार उदति अवगाहा। ते ते कछ गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं की गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोष का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता है। भले उपोच सब विधि उपजाए, गने गुण दोष वेद बिल गाए। कहे वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण सारा। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है, गुण अवगुणों से भरी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति को जाति। दानव देव ऊंच अरु नीचो, अमी सुजीवनु माहुर मेचो। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंग निशा। काशी मग सुर सर क्रम नासा, मरु मानो महदेव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन और रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन सुंदर जीवन। मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता रंक राजा। काशी मगध गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मारवा। ब्रह्मा कसाई, स्वर्ग नरक अनुराग वैराग। ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टियों में से हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। जड़ चेतन गुण दोष में, विश्व कीन करतान। संत हंस गुण गहै पै, परिहर बार विकार। भगवान ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपे हंस दोष रूपी जात को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता, तब तज दोष गुण ही मनोराता। काल स्वभाव कर्म बनवाई, बनो प्रकृति बस चुकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्मों की प्रबलता से भरे लोग भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरिजन जिम लेहि, दल दुख दोष विमल जसु देहि। खनौ करे बल पाए सुसंगो, मिटे न मलिन स्वभाव अभंगो। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिलकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता है। लख सुबेश जग वंचक जेऊ, बेस प्रताप पूजी है तेऊ। उगने अंत न होए निबाहु, काल ने बिज रावण राहु। जो वेशधारी ठग है, जो वेश बना के ठग करते हैं, उन्हें भी अच्छा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूछता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभती, जैसे काल ने भी रावण और राहु का हाल हुआ है। केहू को वेश साधु सन्मानु, जिम जग जाम मनते हनुमानु। हानि कुसंग सुसंग दिलाहु, लोग कहूँ वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान हनुमान जी हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़े रज पावन पवन प्रसंगा, कीचहि मिले नीच जल भसंगा। साधु असाधु सदन सुख सारे, सुमिर राम देहि गण गारे। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के
घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कारक होए, लिखे पुराण मंज मस सोए। सोई जले अनल अनल संगाता, सोई जले अनल अनिल संगाता, होए जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। सिय राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। गृह बेसज जल पवन पटे, पाई को जोग सुजोग। होय को वस्तु सुवस्तु जग, लखई सुलक्षण लोग। ग्रह औषध जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाक दो, नाम भेद विदिकीन। सज से स्वक पोषक समुझी, जग जस अप जस देन। महीने के दिनों दोनों पखवाड़ों में उजियाला अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरों को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरों को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जल, सकल राम में जान। बंदो सबके पद कमल, सदा जोर जुग पान। संसार में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम में जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की वंदना करता हूँ। सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव तनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व। बंदो किन्नर रजनी चर, कृपा करो अवसार। सिय राम में सब जग जाने, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। देवता दैत्य, देवता राक्षस, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर, निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। आप सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जात जीव जल थल नभ बासी। सिय राम में सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के श्वेतज, अंडज, उद्दिज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस जगत में सीता राम में जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर किंकर मोहू, सब मिलकर रही छाण जल छल छोहू। निज बुद्धि बल भरोसे मोहि नाही, ताते विनय करो सब पाही। मुझको अपना दास जानकर मुझको खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबकी विनती करता हूँ। करन चाहूं रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चरित अवगाहा। सोच लय को अंग पाऊं, मनमति रंग मनोरथ राऊं। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है। श्री राम जी का चरित्र अथाह है, इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेस मात्र भी उपाय नहीं सोचता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीच ऊंच रुचिरा आछी, मति अति नीच ऊंच रुचिरा आछी। चाहे हमें जग जुरई न छाछी, छमिय सज्जन मोर ठिठाई। सुनिए बाल वचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत संसार में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कहे तो तरि बाता, सुनहि मुदित मन मुदित अरुमाता। हंसी है कोर कुटिल कुविचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है और उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु कोर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों को दोष को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं,
जिन्हें पराये दोस्त ही प्यारे लगते हैं हंसेंगे। निज कवित कहीं लाग ननी का, सरस होवत वात फीका। जे पर बनित सुनते हर साही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जग बहु नर सर सम भाई, जे निज बाणी बड़ई जल पाई। सज्जन सकृत सैन्य सम कोई, देख पोर बिदु बाणई जोई। सिय राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। हे भाई, जगत में तालाबों नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपने ही बाढ़ से बढ़ते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोटे अभिलाष बड़े, करो एक विश्वास। पै है सुख सुनि सुजन सब, खल करी है उपहार। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है, इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होए हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हसई बकदा दुर बचात कहीं, हसई मलिन खल विमल बत कहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही लगते हैं, जैसे बगुले हंस को, मेढक पीपिया को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक न राम पद ने हो, तिन कहु सुखद हास रस ए हो। भाषा बनित भोरे मति मोरी, हंसबे जोगे हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना ही जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीत न सामुझनी की, तिनई कथा सुन लागहि फीकी। हरि हर पद रति मति अन्न कुतर की, तिन कहो मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न ही अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि विष्णु और श्री हरि के चरणों में प्रीति है, जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, और जो श्री हरि में भेद की ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते हैं, उन्हें श्री रघुनाथ जी ये कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जानी, सुनी है सुजन सराय सुबानी। कभी न होय नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनो। आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकार। सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी को भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य चना में ही कुशल हूँ। मैं तो सब कलाओं तथा सब विधाओं से रहित हूँ। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ, अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूं लिख कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर सत्य सत्य कहता हूँ। बनित मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनी है सुमति, जिनके विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण ही है। उस विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है, उनको इसको सुनेंगे। एहि मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण सुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जहि जपट पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है, जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपते रहते हैं। बनित विचेत सुख विकृत जो, राम नाम बिन सोह न सो। विदुवदनी सब भांति समानी, सो न बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाते।
जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर सी स्त्री सब प्रकार के सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहित को कभी कृत बानी, राम नाम जैसे अंकित जाने, सादर कहीं सुनई बुध ताही, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत को कभी रचनी हुई सब गुणों से रहित कविता के भी राम के नाम और यश के से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि सज्जन भंवरे की भांति गुणों को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि कबित रस एक कहूँ नाही, राम प्रताप प्रगटे ही माही, सोई भरोसे मोरे मने आवा, कहीं न सुसंग बड़प्पन पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी को प्रताप पाकर मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला जिसमें बड़प्पन नहीं पाया है। धूमौ तजौ सहज करु आए, अगर प्रसंग सुगंध बसाए, बनित बने से वस्तु भल बरने, राम कथा जग मंगल करने। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वभाव वे कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भक्ति है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इसे ध्यान पूर्वक सुने। मंगल करन कलमल हरन तुलसी, कथा रघुनाथ की, गद कोर कविता सरित की, जो सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति भनित भले, होए सुजन मन भावनी, मन भव अंग भूति मसान की, सुमिरत सुहावन पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली, कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भक्ति कविता रूपे नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है, परंतु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कवि का सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र रात भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागई अति सबई स्मम, बनित राम जस संग, दारु विचार करई को बंदई मलय प्रसंग। श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र बंदनी हो जाती है, फिर क्या कोई काठ का विचार करता है। श्याम सुरभि पय बिसद अति, गुणद करे सब पान, गिरा ग्राम श्री राम जसे गावे सुने सुजान। श्री राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी। श्यामा गौ काली होने पर भी इसका दूध उज्जवल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवारू भाषा में होने पर भी श्री सीता जी राम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। जय श्री राम। श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम, जय राम श्री राम जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, और श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय